हेलो दोस्तों, सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में जो टाइपिंग होनी है आज उसमें हम लोग पूरी विस्तार से चर्चा करेंगे कि कितने % गलतियां माफ़ होंगी, बैक स्पेस होगा कि नहीं होगा, कितने नंबर आएंगे तो हम लोगों को टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा, उस पर पूरी चर्चा करेंगे। चलिए सब लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोगों को देखना है जो टाइपिंग जो कर रहे हैं उसमें दी हुई है कि टाइपिंग आपको हिंदी में करनी है कि इंग्लिश में। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में दोनों टाइपिंग में से आपको एक टाइपिंग करनी है, चाहे आप हिंदी की टाइपिंग करिए चाहे इंग्लिश की टाइपिंग करिए, दोनों में से एक करनी है। जैसे मान लीजिए आप लोगों को हिंदी की टाइपिंग करनी है तो आपको 30 वर्ड पर मिनट टाइपिंग करनी पड़ेगी। 30 वर्ड पर मिनट आपको टाइपिंग करनी पड़ेगी। 1 मिनट में 30 वर्ड वहाँ पे टाइप होना चाहिए। दूसरा है इंग्लिश की जो टाइपिंग करेंगे उसमें 35 वर्ड पर मिनट टाइपिंग आपको करनी पड़ेगी। ठीक है, मतलब कि हिंदी वालों के लिए 30 है और इंग्लिश वालों के लिए 35 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग करनी पड़ेगी। सबसे पहले जो कॉलिंग आ जाएगी जिनके भी 40 नंबर होंगे, ये जो हम आपको बता रहे हैं पूरी डिटेल दे रहे हैं, तो सीआरपीएफ ने जो नोटिस दिया था वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे है, वहाँ पर भी सारी जो जानकारी वो ऑथेंटिक है बेटा। जो सीआरपीएफ ने नोटिस दिया उसी के बारे में बताएंगे कि कैसे क्या हुआ है। ठीक है, यूआर वाले जो जनरल वाले हैं उनके जो 40% जिनके नंबर आ जाएंगे, 100 में 40 नंबर, उनको कॉलिंग आ जाएगी कि आप लोगों को टाइपिंग करनी है। और ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, एससी है और एसटी है, उनके लिए 35 नंबर जिनके भी आ जाएंगे उनको कॉलिंग के लिए बुलावा आ जाएगा कि आप लोग आ जाइए। तो इसलिए उम्मीद है कि ज़्यादातर लड़का बुलाया जाएगा क्योंकि सभी बच्चों के लगभग इतने नंबर बन जाएंगे। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या है, फॉन्ट जब भी आएगा इसमें तो आपको सारे फॉन्ट मिल जाएंगे। रेमिंगटन गेल भी मिल जाएगा, मंगल भी मिल जाएगा। फॉन्ट में आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये वाली है, इसमें देखिए क्या होगा, जब आप वहाँ पे टाइपिंग करेंगे, चाहे हिंदी करें टाइपिंग चाहे इंग्लिश की टाइपिंग करें, आपको 5% गलतियाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको छूट रहेगी, आप 5% गलतियाँ कर सकते हैं। लेकिन 5% के बाद अगर आपकी गलती होगी तो एक वर्ड, अगर आपका एक वर्ड अगर गलत होगा तो आपके 10 सही शब्द काट लिए जाएंगे। इस बात का याद रखना कि अगर आपका एक शब्द अगर गलत टाइप हो जाएगा फिर आपके 10 वर्ड जो सही हैं वो टाइप कर लिए जाएंगे। यहाँ पे लड़के की प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसने किस तरीके से प्रैक्टिस करी है, चाहे वो हिंदी में हो चाहे इंग्लिश में, ये दोनों लोगों के लिए ये लागू होगी। तो आपको ध्यान रखना 5% तक तो कोई दिक्कत नहीं, कि उसके बाद जब आपकी गलती बढ़ेगी तो 10 शब्द आपके काट लिए जाएंगे और बैक स्पेस आपको नहीं मिलेगा। अगर आप सोच रहे हैं कि हम किसी एक शब्द में टाइप कर रहे हैं और उसके बाद हम बैक कर लें तो आपको बैक स्पेस नहीं मिलेगा वहाँ पर। ठीक है, और शब्द हाईलाइट भी नहीं करेगा कि जैसे आप टाइपिंग करोगे तो शब्द हाईलाइट करता कि हाँ ऐसे ऐसे, वहाँ हाईलाइट भी नहीं होगा और आपको बैक स्पेस भी नहीं होगा। इसलिए जिनका जिनका लगता है लड़कों के इतने नंबर आ रहे हैं तो वो टाइपिंग अच्छे से करें बेटा, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। ये हमने जितनी आपको सारी बातें बताई हैं ये हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल वाली बताई हुई हैं। ठीक है, अब जो अगला वीडियो हम आपको बताएंगे वो एएसआई स्टेनो वाला बताएंगे कि कितने मिनट आपको डिक्टेशन बोली जाएगी, कितने मिनट में टाइपिंग होगी। इसके अलावा भी अगर किसी को कोई भी दिक्कत है तो वो हमारे इस नंबर से संपर्क कर सकते हैं 9956 1 2 3 4 7 5, 9956 1 2 3 4 7 5 से संपर्क कर सकता है बेटा। और कानपुर में हमारी क्लास चलती है, कानपुर में हमारी क्लास चलती है, जिसको भी ज्वाइन करनी हो वो जुड़ सकता है। बर्रा बाईपास पे हमारी कोचिंग है, शनिदेव मंदिर के बगल में, तो वो आप लोग यहाँ जुड़ सकते हैं। चाहे टाइपिंग हो चाहे स्टेनो, जिनको भी जुड़ना है वो हमसे इस नंबर पर संपर्क कर लें और जुड़ जाए। बाकी सबको वीडियो अच्छा लगा तो सब लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।